हेलो दोस्तों, मेडिकल प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं टस्क्यू डीएक्स। लास्ट हमने इसमें प्रोडक्ट वीडियो में बात की थी स्किन रिलेटेड प्रोडक्ट। आज टस्क्यू डीएक्स है, ये फॉर ड्राई कर्व के लिए है। इसमें डेक्सोमेटासोन है, क्लोरफिनेमाइड है और मेलिएट है। ये ड्राई कप जो जैसे खांसी वगैरह रहती है उसमें म्यूकस नहीं आता, उसको अपन ड्राई कप बोलते हैं। ये डेक्सोमेटासोन के साथ है, ब्लू प्लस कंपनी का है। 96 रुपये MRP इसकी। ये अपने हर जगह मेडिकल पे मिलता है और इसका एक USP ऐसा है कि शुगर फ्री है। आप डायबिटीज़ पेशेंट को भी दे सकते हैं। इससे रिलीफ जल्दी मिलता है। ट्रैकअप में थ्रोट में ज़्यादा इरिटेटिंग होती है, उस समय लेने का हमारी हमेशा की रिक्वेस्ट है, आप आपके डॉक्टर की सलाह लेके प्रोडक्ट लीजिए। आपको हमारा चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।